يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم اور اہل علم سے بہرہ مند لوگ جان لیں کہ یہ حق ہے تیرے رب کی طرف سے اور وہ اس پر ایمان لائیں اور ان کے دل اس کے آگے جھک جائیں یقیناً اللہ ایمان لانے والوں کو ہمیشہ سیدھا راستہ دکھاتا ہے۔ یہ سورہ الحج ہے اور اس کی ایک آیت ہے آیت نمبر 54۔ اس کی تلاوت اور اس کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ جیسا کہ اعلان ہوا ہے ہمارا موضوع جو ہے وہ اسماء الحسنی سیریز میں اللہ تعالیٰ کے ایک مبارک نام الہادی کے متعلق ہے۔ الہادی ہمارا موضوع ہے اور الہادی کا مطلب ہے رہنما۔ اللہ تعالیٰ الہادی ہے یعنی راستہ دکھانے والا، رہنما، راستہ دکھانے والا، رہبری کرنے والا، اپنی تمام مخلوقات کی حاجات اور ضروریات کو پورا کرنے والا۔ اس موضوع کے تحت آج کا مطالعہ ہے میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں جو باتیں یہاں پر رکھی جائیں گی ان پر عمل کرنے والا بنائے۔ میں صرف اعادے کے طور پر اور تذکیر کے طور پر آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ یہ جو سیریز یہاں چل رہی ہے اسماء الحسنی کی، اس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں ان میں جو مختلف مباحث آئے ہیں علماء دین کی طرف سے، ان تمام مباحث سے ہٹ کر ہم ان ناموں کے حوالے سے جو قابل عمل چیزیں ہیں ان کو آپ کے سامنے رکھیں، اور اس سلسلے میں ہمارا جو مقصد ہے، بنیادی مقصد اسماء الحسنی کا علم حاصل کرنے سے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے رب کو پہچانیں، ہم اپنے رب کو پہچانیں اور اس سے اسے قرب حاصل کریں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان ناموں کے حوالے سے ہمارا تصور جتنا واضح ہوگا اتنا ہی اللہ تعالیٰ سے قرب ہوگا اور ہمارا ایمان پختہ ہوگا، اور جتنا ہمارا تصور کمزور ہوتا جائے گا اللہ تعالیٰ سے ہمارا تعلق بھی کمزور ہوتا جائے گا۔ تو الہادی اللہ تعالیٰ کا نام ہے۔ الہادی کا مطلب ہے رہنما، رہبری کرنے والا، راستہ دکھانے والا۔ قرآن مجید میں بڑی مشہور آیت ہے سورہ الاعلیٰ کی، الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا، جس نے پیدا کیا اور تناسب قائم کیا اور جس نے تقدیر بنائی اور پھر راہ دکھائی۔ وہی اللہ تعالیٰ ہے الہادی، جو صراط مستقیم کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، یقیناً اللہ ایمان لانے والوں کو ہمیشہ صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ قبل اس کے کہ ہم اپنے اس موضوع کا باقاعدہ آغاز کریں، میں آپ کے سامنے ایک بہت بڑی اور بہت ہی عجیب حقیقت رکھنا چاہتا ہوں۔ بہت بڑی حقیقت اور بہت ہی عجیب حقیقت، وہ یہ ہے، ہمارا موضوع جو ہے نا وہ الہادی کے متعلق ہے، اور ہادی کا مطلب ہے ہدایت دینے والا، رہنمائی کرنے والا، راستہ دکھانے والا۔ سب سے عجیب حقیقت، دنیا کی سب سے بڑی حقیقت، سب سے عجیب حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے وجود کو، بڑی عجیب بات میں کہنے جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کے وجود کو آپ منطق سے ثابت نہیں کر سکتے۔ آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے جس کو پیش کر کے آپ اللہ کے وجود کو ثابت کریں، کوئی دلیل نہیں ہے آپ کے پاس۔ منطقی طور پر آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے جس سے آپ اللہ کے وجود کو ثابت کریں۔ سب سے بڑی دلیل جو اللہ کے وجود کے لیے دی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اصول ہے دنیا کا کہ کوئی بھی چیز بغیر پیدا کیے پیدا نہیں ہو سکتی۔ سب سے بڑی دلیل منطق میں یہ ہے کہ
कोई भी चीज बगैर पैदा किए पैदा नहीं हो सकती। इस दलील का तोड़ यह है कि जब यही दलील है कि कोई भी चीज बगैर पैदा किए पैदा नहीं हो सकती, तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया है? दलील खत्म हो गई। तो दलील नहीं है, आपके पास कोई दलील नहीं है इस बात की, कोई दलील नहीं है कि अल्लाह मौजूद है, कोई दलील नहीं है हमारे पास, मंतकी तौर पर कोई दलील नहीं है। सिर्फ हिदायत है अल्लाह ताला की तरफ से और तस्दीक है, ईमान और तस्दीक, किसी चीज़ का नाम ईमान है कि बगैर देखे किसी चीज़ पर आप ईमान ले आएँ, यही सबसे बड़ी दलील है। कायनात में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अल्लाह के वजूद की गवाही दे रही हैं। ये आज का जो मौजू है ये इसी के हवाले से है। अरब में ये लफ्ज़ जो है अलहादी, ये बहुत ही मुस्तमल था, बहुत आम था। मैं आपके सामने एक वाक़या रखूँगा और उस वाक़े से आप इस लफ्ज़ के असल मफहूम और उसकी गहराई तक पहुँच सकते हैं। आपको मालूम है कि कुरैश जो है साल में दो बड़े सफ़र किया करते थे, एक शाम का और एक यमन का सफ़र, जिसका जिक्र सूरह लीलाफ़ कुरैश इलाफ़िहिम रहलत शिताई व सैफ, ये दो सफ़र बड़े किया करते थे। और आपको मालूम है कि अरबों का सफ़र जो था सहरा का सफ़र हुआ करता था, और सहरा के सफ़र के लिए लाजिम था कि हर काफिले के साथ एक रहबर हो, हर काफिले के साथ एक रहबर हो जो उन्हें रास्ता दिखाए और उन्हें मंजिल तक बहफाजत और आसानी से पहुँचा सके। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत का सफ़र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक रहबर मुकर्रर किया था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ रास्ते से, यानी एक रास्ता काफिलों का है और एक और रास्ता था जो उस रहबर को मालूम था, आम आदमी उस पर सफ़र नहीं कर सकता था, तो वो रहबर जो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस रास्ते पर सफ़र करते हुए मदीना मुनव्वरा तक ले गया था। वाकया हिजरत में बहुत सारे असबाक हमें मिलते हैं, बहुत सारे वाकयात दरमियान में हुए, सुलाका का वाकया सबको मालूम है, इस तरह के बहुत सारे वाकयात हुए। एक जगह ऐसा भी वाकया मिलता है हमें, क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तिजारत करते थे और ताजिर पेशा आदमी मारूफ होता है, पूरे इलाके के लोग उसे जानते हैं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक ही ऊँटनी पर सवार होते थे, एक ही ऊँटनी पर सफ़र करते थे। और उमूमन होता यह था, क्योंकि सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शक्ल से ज़्यादा बूढ़े लगते हैं, तो उमूमन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमेशा ऊँट की लगाम जो है ना अपने हाथ में रखते थे, यानी आगे बैठते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे बैठते थे। तो एक इसी तरह से जा रहे थे सफ़र पे कि एक आदमी रास्ते में मिल गया और उसने सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तो पहचान लिया, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो नहीं जानता था। और ये बात मारूफ थी कि कुरैश ने 100 ऊँट का इनाम रखा है, ये सब पूरे अरब में ये बात मशहूर हो गई थी, और ख़दशा भी था कि कहीं जो है ना ताकुब करने वाले पीछा करते हुए ना पहुंच जाएं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नुकसान पहुंचाएं या इस सफ़र में कोई ख़तरात जो है ना पैदा करें। तो रास्ते में एक आदमी मिलता है, वो आके सिद्दीक़ अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछता है कि ए अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये आपके साथ कौन है? सो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करते हुए उस आदमी ने पूछा कि ये आपके साथ कौन है? अब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए बहुत बड़ा कठिन इम्तहान था इस सवाल का जवाब देना। अगर वो झूठ बोलते हैं तो सिद्दीकियत पर हर्फ आता है, और अगर सच कहते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान को ख़तरा हो सकता है। अब देखिए अल्लाह ताला किस तरह से अपने अहले ईमान बंदों को, अपने महबूब बंदों को किस तरह से बचाता है। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, इन्नहु हादी यहदीनी तरीक, ये मेरे रहबर हैं, मुझे रास्ता दिखाते हैं। झूठ बोला? सही, बिल्कुल सही बात कही ना, लेकिन सुनने वाले ने क्या समझा कि शायद रास्ता दिखाने वाले जो रहबर होते हैं वही हैं। इन्नहुल हादी यहदीनी तरीक, अब अंदाज़ा कर सकते हैं हादी का मतलब क्या है। अरबी में हिदायत जो है, हिदायत इंतहाई नरमी के साथ रास्ते की तरफ रहनुमाई करने को कहते हैं। हिदायत जो है क्या मतलब है इसका, इंतहाई शफकत, इंतहाई मेहरबानी से, इंतहाई नरमी के साथ रास्ता दिखाना, सही रास्ता दिखाना, इसको कहते हैं हिदायत, इसको कहते हैं हिदाया, हिदाया इस चीज़ को कहते हैं। तो ये इस वाक्य से आपने अंदाज़ा कर लिया होगा कि हादी का मतलब क्या है। हादी का मतलब रास्ता दिखाने वाला, रहनुमाई करने वाला, रहबरी
निशानदेही करने वाला, ये इसका मतलब है। अलहादी हमारा मौजू है और हिदायत आप सबको मालूम है कि इसका ताल्लुक सिर्फ इंसानों से नहीं है, या इसका ताल्लुक सिर्फ मुसलमानों से नहीं है, या इसका ताल्लुक सिर्फ अहले ईमान से नहीं है। दुनिया में जितनी भी चीज़ें अल्लाह ने पैदा की हैं, जितनी भी चीज़ें अल्लाह ने पैदा की हैं, उन सब को अल्लाह ने हिदायत बख्शी है, उन सब को अल्लाह ताला ने हिदायत बख्शी है, और उनमें से हर एक को मालूम है कि उसकी तख्लीक का मकसद क्या है। हर जानवर को, हर चरिंद को, हर परिंद को, हर मक्खी मच्छर को, हर चीज़ को अल्लाह ताला ने ये हिदायत दी है कि उसकी ज़िंदगी में उसका मकसद क्या है, उसकी तख्लीक का मकसद क्या है, और उसको कौन सा काम अंजाम देना है। ये कान जो हमारे हैं, आप देखिए बच्चा जब पैदा होता है तो पैदा होते ही कोई उसको बताने वाला समझाने वाला नहीं होता, लेकिन वो किस तरह से माँ की छाती से मालूम हो जाता है उसको कि यहीं से मुझे ग़िज़ा मिलती है। हिदायत, हिदायत किस तरह से फितरी तौर पर इंसान के अंदर है। कान को सुनना और आँख को दिखाना उसी ने सिखाया है। मछली को तैरना उसी ने सिखाया है। परिंदे को उड़ना उसी ने सिखाया है। दरख्त को फल देना उसी ने सिखाया है। ज़मीन में फल उगाना उसी की हिदायत से है। जिस चीज़ को उसने पैदा किया उसे उसकी तख्लीक का मकसद समझा दिया, बता दिया, हिदायत दे दी, रास्ता दिखा दिया। अल्लाह ताला न सिर्फ इस कायनात का खालिक और उसका मालिक है, बल्कि उसका हादी और उसका मुअल्लिम भी है। मुअल्लिम भी इसी में आता है ना, अल-हादी। तो अल्लाह ताला ने सिर्फ कायनात को पैदा नहीं किया बल्कि उसके तख्लीक का मकसद भी समझा दिया और उसे सिखा भी दिया, तालीम भी दे दी कि उसे ज़िंदगी में कैसे, इस हवाले से आगे बात मजीद आएगी। अल्लाह ताला ने इंसान को इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए जो तवानाइयाँ, जो सलाहियतें, जो ज़रूरतें थी, वो सारी चीज़ें उसे दे दी। किस तरह से वो खाएगा, किस तरह से वो पिएगा, किस तरह से वो ज़िंदगी गुजारेगा, किस तरह से वो जिएगा, किस तरह से उम्र के मुख्तलिफ मराहिल में वो किस तरह से बड़ा होगा, किस तरह से उसकी अकल तरक्की करेगी, सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने उसको तालीम दे दी। इसके साथ साथ उसके नफ्स में, उसकी फितरत में एक और चीज़ इल्हाम कर दी, एक और चीज़ इल्हाम कर दी कि उसे अच्छाई और बुराई की तमीज़ भी दे दी, उसे अच्छाई और बुराई की तमीज़ दे दी। एक बड़ी अजीब बात मैं आपको बताता चलूँ, आग जलाती है, अगर उसको हाथ लगाएंगे तो हम जल जाएंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, उमूमन बच्चे जो है ना आग को हाथ नहीं लगाते, बहुत कम बच्चे ऐसे हैं जो आग में जाएंगे और हाथ लगाएंगे और उनका हाथ जल जाएगा, बहुत कम बच्चे ऐसे हैं। लेकिन इस चीज़ की तालीम किस चीज़ किससे हासिल हुई, ये फितरत है, ये वो फितरत है जो अल्लाह ताला ने वदियत कर रखा है। इंसान को अच्छाई और बुराई दोनों की तालीम दे दी, दोनों की तालीम, दोनों की हिदायत दे दी। अल्लाह ताला का इरशाद है, वहदैनाहुन नजदैन, और हमने दोनों रास्ते यानी खैर और शर के दोनों रास्ते नुमाया करके रख दिए, खोल खोल के बता दिए उसके सामने। हर इंसान के अंदर उसके लाशऊर में, उसके लाशऊर में ये तसव्वुरात वदियत कर दिए गए हैं कि अच्छाई और बुराई यकसा नहीं है। किसी भी माशरे में चले जाएं, किसी भी माशरे में चले जाएं, ख्वाह वो बुतों को पूजने वाला हो, वो आतिश को आतिश परस्त हो, किसी भी माशरे में चले जाएं, किसी भी माशरे में चले जाएं, उसका इस्लाम से ईमान से कोई ताल्लुक नहीं होगा, लेकिन उस माशरे में भी झूठ को झूठ समझा जाता है। ये वो अच्छाई और बुराई है जो हदैना हो नजदैन, खैर और शर दोनों के रास्ते बता दिए, उसको समझा दिया गया है। किसी भी माशरे में अच्छाई को अच्छाई ही समझा जाएगा और बुरे को बुरा ही समझा जाएगा, ख्वाह फितरत कितनी मस्त हो चुकी हो, लेकिन आज भी अमेरिका और यूरोप में अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा समझा जाता है। ये अलग बात है कि तसव्वुरात मुख्तलिफ हो गए हैं। दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसान की जो ज़रूरतें हैं वो तमाम ज़रूरतें उसको फराहम कर दी हैं इस ज़िंदगी गुजारने के लिए, इस ज़िंदगी गुजारने के लिए जितनी भी ज़रूरतें हैं वो तमाम ज़रूरतें उसको फराहम कर दी। इसके साथ साथ उसकी जो सबसे बड़ी ज़रूरत है, सबसे बड़ी ज़रूरत, उसे पूरा किए बगैर काम नहीं बन सकता था ना, उसे बता दिया तुम्हें किस तरह से खाना है, किस तरह से रहना है, किस तरह से सोना है, किस तरह से जीना है, ये तमाम चीज़ें इंसान के अज़ा को बता दिया कि उनका काम क्या है। हमारे पास कोई बटन नहीं है जिसको दबाकर हम मैदे को स्टार्ट करें, है कोई बटन हमारे पास नहीं है ना, हमारे पास कोई बटन ऐसा नहीं है जिसको स्टार्ट करके कहें कि अभी सांस लेने का वक्त है तो अभी जो है ना फेफड़ों को काम करना, कोई बटन नहीं है हमारे पास। तो फेफड़ों को जो है ना हवा खींचना और जो है ना सारी चीज़ें अल्लाह ने वदियत कर रखी हैं, सिखा दी हैं ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए इस दुनिया में,
और इस जिंदगी को गुजार कर किस तरह से इंसान कामयाब हो सकता है, ये उसके खाने पीने और रहने और सांस लेने से ज्यादा अहम चीज है। ज्यादा अहम चीज ये है कि इस दुनिया में रहकर किस तरह से कामयाबी हासिल की जाए, इस दुनिया में रहकर किस तरह से हम अपने नाकामी से बच सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो है ना उसको बता दी गई हैं, ये भी उसको बता दिया गया है, इल्हाम कर दिया गया है अल्लाह ताला की हिदायत के ज़रिए से कि इस दुनिया में जितनी वो कोशिशें करता है, जो सही करता है, जो 50, 60, 70 साल वो ज़िंदा रहता है, इसका आखिरी नतीजा क्या निकलेगा, इसका आखिरी नतीजा किस बात पर मुनहसर होगा, उस चीज़ की भी तालीम अल्लाह ताला ने हमें दे दी है। हमारी जो गुफ्तगू है उसके 3 बुनियादी पहलू होंगे। पहला जो बुनियादी पहलू है अल्हादी के हवाले से, वो उन लोगों से खिताब है, उन लोगों से खिताब है जो अल्लाह ताला की हिदायत से बहुत दूर हैं। दूसरा पहलू इस गुफ्तगू का उन लोगों से है जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत से नवाज रखा है। और तीसरा पहलू इस हवाले से ये है कि उन लोगों से खिताब है जो लोगों की रहनुमाई पर मामूर हैं कि किस तरह से इंसानों की रहनुमाई की जानी चाहिए। हमें मालूम होना चाहिए कि हिदायत की 4 किस्में हैं। हिदायत जो है जब हम कहते हैं तो उसकी 4 किस्में हैं। उसकी पहली जो किस्म है हिदायत की, वो है जो अल्लाह ताला ने तमाम कायनात के अंदर वदियत कर रखी है। तमाम कायनात के अंदर उसने इस हिदायत को वदियत कर रखा है, और इसी चीज़ को फितरत भी कहा जाता है। फितरत, हर मखलूक को मालूम है कि उसने ज़िंदगी में क्या करना है, किस तरह से ज़िंदगी गुजारनी है और उसके क्या फ़राइज़ हैं इस दुनिया में। अल्लाह ताला का इरशाद है, अल्लज़ी खलक़ फ़सव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा, सूरह आला, जिसने पैदा किया और तनासुब कायम किया और जिसने तकदीर बनाई और फिर राह दिखाई। दूसरी जो हिदायत है, दूसरी किस्म हिदायत की, वो है हिदायत ईमान। हिदायत ईमान, ज़रूरी नहीं है कि इस कायनात को देखकर इंसान ईमान ले आए, ये ज़रूरी नहीं है। अगर ऐसा होता तो सबसे पहले जो नासा में जो लोग काम करते हैं वो मोमिन होते, लेकिन ऐसा नहीं है। पहली जो हिदायत है वो तमाम कायनात के अंदर उमूमी तौर पर रख दी गई है। दूसरी जो हिदायत है वो हिदायत ईमान, अल्लाह ताला ईमान की तौफीक जो है ना कुछ लोगों को बख्शता है। तीसरी जो हिदायत है उसको कहते हैं हिदायत तौफीक, यानी ईमान में मजीद इजाफा। अल्लाह ताला का इरशाद है वयजीदुल्लाहुल्लज़ीनहतदौहुदा, अल्लाह ताला का इरशाद है जो लोग राह रास्त इख्तियार करते हैं और उनको अल्लाह ताला रास्त रवि में मजीद तरक्की देता है, यानी जो हिदायत याफ्ता हैं उनकी हिदायत में मजीद इजाफा करता है, उनकी तरक्की करता है। और चौथी और आखिरी जो हिदायत है किस हिदायत की अकसाम में से, वो है जन्नत की तरफ हिदायत। जन्नत की तरफ हिदायत, जो लोग जन्नत में दाखिल होंगे उनका कहना है वक़ालुल हम्दुलिल्लाह, वो लोग कहेंगे तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है, अल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, वो कहेंगे तमाम तारीफें खुदा के लिए हैं जिसने हमें रास्ता दिखाया, हम खुद राह ना पा सकते थे अगर खुदा हमारी रहनुमाई न करता। ये 4 किस्में हैं हिदायत की। इसमें जो बुनियादी चीज़ है वो है कि इंसान के अंदर, इंसान का अंदर एक ज़मीर है, उसको फितरत भी कहते हैं हम, उसमें जो है ना अल्लाह ताला ने एक खैर और शर का पहलू रखा है, खैर और शर की पहचान का पहलू रखा है, अपनी मारफत का भी पहलू उसके अंदर रखा है। उस फितरत के अंदर अल्लाह ताला ने अपनी मारफत का भी पहलू रखा है। इसी की बुनियाद पर अगर उसी की इस्लाह होती है तो फिर अगले मरहले पर जाकर इंसान को हिदायत की तौफीक मिलती है, और फिर आखिरी मरहले पर जाकर उस हिदायत की बुनियाद पर अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल करता है। मैं आपके सामने अपनी बात मज़ीद वाज़ह करने के लिए फिरौन के दरबार में ले चलता हूँ, फिरौन के दरबार में आपको ले जाना चाहता हूँ। जिस तरह से ये जो अम्बिया की गुफ्तगू है वक्त के जाबिरों के साथ, इसमें असबाक के कई पहलू हैं। मैं सिर्फ आपको ये बात समझाना चाहता हूँ कि उसमें जो मुनाजरा होता है या जो चैलेंज करते हैं एक दूसरे को अम्बिया और बादशाह, उसमें जो दलीलें रखी जाती हैं वो दलीलें बहुत वजनी होती हैं। अमूमन सामने वाला खामोश हो जाता है उस दलील को सुन के, जिस तरह से नमरूद और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मैं जिंदा और मुर्दा करता हूँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है।
तो जो दलील हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ले आए वो सामने वाला खामोश हो गया उसके सामने। इसी तरह से फिरौन के दरबार में मैं आपको ले जाना चाहता हूँ। जब फिरौन, वो फिरौन, ये जहन में रखें, वो फिरौन जो अपने वक्त का सबसे बड़ा जाबिर था, सबसे बड़ा तागूत, जिसने अपने आप को रब आला कहा था, आना रब को मुलाना, वो फिरौन, उसके दरबार में हजरत मूसा और हारून खड़े हैं और उन्हें अल्लाह का पैगाम पहुंचा रहे हैं। इस पैगाम को सुनकर फिरौन इंतहाई रऊनत से कहता है, वमन रब्बुकुमा या मूसा, तुम्हारा रब कौन है, तुम दोनों का रब कौन है ए मूसा, तुम मुझे नहीं मानते ना, और तुम जो तो बातें ले आए हो बड़ी अजीब बातें हैं, फमन रब, तुम्हारा रब कौन है, तुम दोनों का रब कौन है ए मूसा। तो हजरत मूसा और हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हमारा रब वो है जिसने हर चीज को उसकी साख्त पर पैदा किया और फिर उसे हिदायत दी, उसको हर उसके साख्त पर पैदा किया, कोई एक इंच एक सेंटी उसमें ना इजाफी है ना कम है, जिस चीज को भी पैदा किया उसे इंतहाई बेहतरीन अंदाज में पैदा किया, पैदा करके उसने छोड़ नहीं दिया बल्कि उसको सिखा दिया कि उसे जिंदा कैसे रहना है। फिरौन खामोश हो गया था। फिरौन ने जो बात कही थी तो वो बात ऐसी थी कि मौजू को बदलने के लिए, मौजू को हटाने के लिए उसने कहा था, फमा बारुल कुरून इल्ला, अगर ये बात है तो फिर पिछले जो लोग गुजरे हैं उनका क्या बनेगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि उस बात को छोड़ दो, इल्मु इंदा रब्बी, उसको उसका इल्म अल्लाह को है, आज की बात करो, हमारी और तुम्हारी बात करो, मौजू को चेंज ना करो। ये दलील सुनकर फिरौन हिल गया था। हिल इसलिए गया था क्योंकि उसे मालूम था कि दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी मखलूकात पैदा हैं, उनके उनके साख्त को देखिए किस तरह से हैं और फिर उन्हें ज़िंदगी गुजारना कैसे चाहिए, ये भी अल्लाह ताला ने उनको तालीम दी है। मैं आपके सामने एक मिसाल देना चाहता हूँ, बड़ी आम सी मिसाल है। दुनिया में हम भीड़ बकरियाँ देखते हैं, अभी कुर्बानी का भी मौका है, इन भीड़ों को मालूम है, अल्लाह ने इनकी फितरत में वदियत कर दिया है कि उनकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। हम उन्हें पकड़ के ज़बह कर देते हैं। एक छोटा बच्चा भी छुरी चला के किसी गाय को किसी बकरी को ज़बह कर सकता है, ऐसा है या नहीं है? है? आप ज़रा बिल्ली के बच्चे को ज़बह करके दिखाएं कर सकते हैं? वो अपनी जान को बचाने के लिए आखिरी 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 ताकत भी इस्तेमाल करेगा, उसकी फितरत में नहीं है ये चीज़, अल्लाह ने उसे इस मकसद के लिए नहीं बनाया। लेकिन एक बकरी अपने आप को हवाले कर देगी, छुरी के हवाले कर देगी, लटा देंगे लेट जाएगी, लेकिन बिल्ली के बच्चे को ज़बह करके दिखाए आप नहीं कर सकते। हर चीज़ को अल्लाह ने पैदा किया, उसे मालूम है कि मेरी तख्लीक का मकसद क्या है, वो अपने उस मकसद की तकमील के लिए वो कोशिश करती है, वो सही करती है, वो जिंदा रहती है। इसी तरह से दुनिया में हज़ारों परिंदे हैं, हज़ारों किस्म के परिंदे हैं, उन परिंदों में से कुछ किस्में ऐसी भी हैं जो सालाना हजारों मील की मसाफत का सफ़र तय करते हैं। कौन उनकी रहनुमाई करता है, कौन उनको बताता है कि रास्ता किधर से है, कहाँ से है? अगर ये परिंदे जो है ना अपने सफ़र के दौरान कोई रास्ता भटक जाए, कोई दो तीन दर्जे इधर उधर हो जाए, तो अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच सकते, वो ठीक अपनी मंजिल पर अपने तयशुदा वक्त पर पहुँचते हैं। बहुत सारी मछलियाँ ऐसी हैं, बहुत सारी अकसाम हैं मछलियों की जो अंडा देती हैं एक जगह पर, अंडे से बच्चा निकलता है, फिर वो बच्चा सफ़र करता है, हज़ारों मील की मसाफत तय करता है समंदर की, उसमें दरिया पार करता है, उसमें जो है ना समंदर पार करके एक जगह पर जाता है, वहाँ पर सरमा गुजार के फिर वापस अपनी जाए पैदाइश पर आता है, फिर वो बच्चा देने के काबिल होता है, फिर वो अंडे देता है, फिर उसमें ये सारा जो है ना एक ऐसा दौरा है जो हज़ारों साल से चल रहा है और क़यामत तक चलता रहेगा। इस सफ़र के दौरान अगर वो भटक जाता है तो कभी मंजिल तक नहीं पहुँच सकता। तो ये काफ़िले बाकायदा एक काफ़िले जो है ना सफ़र करते हैं और ठीक अपनी मंजिल पर जाके पहुंचते हैं। शहद की मक्खी को देखिए, शहद की मक्खी को देखिए किस तरह से कई मील दूर जाके वो जो है ना गुलाब का अरक चूस के वापस आती है, अपनी जगह पर आती है, और किस तरह से ये सारी चीज़ें हमें बताती हैं कि एक हादी है इस दुनिया में। मैंने कहा अल्लाह के वजूद को आप दलील से साबित नहीं कर सकते, कोई दलील नहीं है हमारे पास कि हम कहें कि ये दलील है, मंतक ये कहती है और ये दलील है और अल्लाह ताला मौजूद है, कोई दलील नहीं है। दलील ये है कायनात है, इस कायनात को देखिए किस तरह से अल्लाह ताला हर चीज़ को उसकी साख्त के मुताबिक पैदा करता है और फिर उसे मालूम है कि वो किस तरह से ज़िंदगी गुजारे। इसी तरह से ये
हिदायत जो अल्लाह ताला ने चरिंद में, परिंद में, मक्खियों में, मच्छरों में, भीड़ों में, हर चीज में जो हिदायत अल्लाह ताला ने वदियात कर रखी है, क्या ये मुमकिन नहीं, क्या ये मुमकिन था कि इतने बड़े इंसान को और इस कायनात के खुलासे को, इस कायनात के क्रीम को, इस कायनात के मगज़ को उसने हिदायत दिए बगैर छोड़ दिया हो? ये कैसे मुमकिन हो सकता है? अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत और अपनी मारिफत हर इंसान की फितरत के अंदर वदियात कर रखी है। अगर कोई इंसान, उलमाए किराम का कहना है, अगर किसी इंसान के पास कोई नबी, कोई रसूल नहीं आता, कोई किताब उसे नहीं पहुंचती, वो जंगल की तन्हाइयों में जाके पैदा हुआ और वहीं सारी ज़िंदगी गुजारी, तो वो अपनी फितरत से अल्लाह ताला तक पहुंच सकता है? अपनी ये उसको नहीं मालूम हो सकता कि नमाज कैसे पढ़ी जाए और शायर दीन क्या है, ये अलग बात है, लेकिन अल्लाह की वहदानियत तक वो पहुँच सकता है। ये जो अल्लाह की वहदानियत तक पहुँचने का जो ज़रिया है, ये वो अहद है जो अल्लाह ताला ने हम में से हर एक से लिया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वाइद अखद रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों को याद दिलाओ वो वक्त जबकि तुम्हारे रब ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी नस्लों को निकाला था और उन्हें खुद उनके ऊपर गवाह बनाते हुए पूछा था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो उन्होंने कहा, ज़रूर आप ही हमारे रब हैं, हम इस पर गवाही देते हैं। उलमाए किराम का कहना है कि ये सिर्फ ये गवाही जो हम में से हर एक ने दी है, हर एक ने दी है, इस गवाही की बुनियाद पर अल्लाह ताला हमें जजा और सजा दे सकता है। इस गवाही की बुनियाद पर अल्लाह ताला, अगर कोई नबी नहीं आए, कोई किताब नाजिल ना हो, कोई कुछ भी ना हो, सिर्फ इस गवाही की बुनियाद पर कि हम में से हर एक ने इस बात की गवाही दी है कि तू हमारा रब है, इस गवाही की बुनियाद पर अल्लाह ताला हमें जजा और सजा दे सकता है। ये बड़ी अजीब बात है या नहीं है? अजीब बात है या नहीं है? मैंने कहा कि ये जो गवाही हमने दी है, ये जो हमने गवाही दी है, इस गवाही की बुनियाद पर हर इंसान का मुहासबा हो सकता है। अगर कोई नबी किसी को ना पहुंचे, कोई दावत किसी को ना पहुंचे, कोई किताब किसी तक ना पहुंचे, इसके बावजूद इस गवाही की बुनियाद पर, इस गवाही की बुनियाद पर हमारा मुहासबा हो सकता है। अब सवाल ये पैदा होता है जो हम में से हर एक के जहन में होना चाहिए, वो ये है कि एक ऐसी गवाही की बुनियाद पर मुझे सजा दी जाएगी जो मुझे याद भी नहीं। किसी को याद है कि वो खड़ा हुआ था अल्लाह के हुजूर और उसने कहा था, आशा कालू बला रब्बना? किसी को याद है? कोई कह सकता है कि मुझे याद है? तो एक ऐसी गवाही जो हमें से किसी को भी याद नहीं है, उस गवाही की बुनियाद पर अल्लाह ताला हमें कैसे सजा दे सकता है? लेकिन ऐसा है, ऐसा है। वो इसलिए है कि जो चीज़ें आपके जहन से महव हो चुकी हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो हकीकत ना हो। हम में से हर आदमी अपने माँ के पेट में 9 महीने रहा है, किसी को याद है हकीकत तब्दील हुई? हो सकती है? कोई कह सकता है कि मुझे तो याद नहीं है कि मैं माँ के पेट में 9 महीने रहा था? किसी को याद नहीं है, किसी को भी याद नहीं है। उसने 2 साल अपनी माँ का दूध पिया था, किसी को याद है? किसी को भी याद नहीं है। लेकिन क्या हकीकत तब्दील होती है? नहीं होती। इसी तरह से ये अटल हकीकत है कि हम में से हर एक अल्लाह के सामने पेश हुआ और उसने गवाही दी, अल्लाह ने हम में से हर एक से पूछा, अलस्तु बिरब्बिकुम, हम में से हर एक ने कहा था बला। इस बुनियाद पर ये जो गवाही हमारे अंदर मौजूद है, इसी गवाही की बुनियाद पर हम नमाजें पढ़ते हैं, इसी गवाही की बुनियाद पर हम अल्लाह की इबादत करते हैं, इसी बुनियाद पर हम अल्लाह से करते हैं। एक एक चीज हमारी, एक एक हमारा, एक एक नस हमारी, एक एक हमारा, एक एक रेशा इस बात की गवाही देता है कि हम अल्लाह के सामने खड़े हुए थे और हम में से हर एक ने इस बात का इकरार किया था। जिस तरह से अल्लाह ताला ने मछली को तैरना सिखाया है, जिस तरह से अल्लाह ताला मछली को तैरना सिखाया, कोई जब लुकमा नहीं दे रहा, जिस तरह से अल्लाह ताला ने मछली को तैरना सिखाया है और जिस तरह से अल्लाह ताला ने परिंदों को उड़ना सिखाया है, उसी तरह से अल्लाह ताला ने हम में से हर एक की फितरत में, हर एक की फितरत में उसकी वहदानियत रखी है। उसकी वहदानियत, अल्लाह ताला की वहदानियत हम में से हर एक की फितरत के अंदर मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक आदमी को अल्लाह ताला की हुजूर में पेश किया जाएगा, एक आदमी को अल्लाह ताला के दरबार में पेश किया जाएगा जिस पर जहन्नम का फैसला लिख दिया गया है, जिस पर जहन्नम जाने का फैसला कर दिया गया होगा, उस आदमी को अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा।
उस आदमी से अल्लाह ताला पूछेगा, बताओ, अंदाजा करें, ये बात बड़ी अहम है। उस आदमी से अल्लाह ताला कहेगा, बताओ आज के दिन की जिल्लत और रुसवाई के लिए, आज के दिन की जिल्लत और रुसवाई से बचने के लिए, अगर तुम्हारे पास जमीन के सारे खजाने हों, तो आज के दिन की जिल्लत और रुसवाई के लिए क्या तुम उन खजानों को फिदिये में दे सकते हो? उस दिन की जिल्लत और रुसवाई से बचने के लिए अगर तुम्हारे हाथ में दुनिया के सारे खजाने आ जाएं, क्या सारे खजाने तुम इस दिन की जिल्लत और रुसवाई से बचने के लिए दे सकते हो? वो आदमी कहेगा, हाँ हाँ जरूर मैं दे सकता था अगर मेरे हाथ में होते। अल्लाह ताला उससे कहेगा, कि मैंने तो तुझसे उस दिन जिस दिन तमाम इंसानों से अहद लिया था, वो आदमी ज़मीन के सारे ख़जाने उस दिन की जिल्लत और रसवाई से बचने के लिए खर्च करने पर तैयार हो जाएगा। अल्लाह ताला उसे कहेगा, मैंने तो तुझसे जिस दिन तमाम बनी आदम से अहद लिया था, तुझसे एक इससे कम तर चीज़ मांगी थी, ज़मीन का ख़जाना नहीं मांगा था मैंने तुझसे, एक चीज़ मांगी थी कि मेरे साथ किसी को शरीक मत ठहराना। तुम नहीं माने, तुमने मेरे साथ शरीक ठहराया। अब अंदाज़ा करें, अल्लाह ताला हमसे ज़मीन की खजाने नहीं मांग रहा, लेकिन जो अहद हमसे लिया था ना, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? और हम में से हर एक ने कहा था, बला, ये जो अहद है ये अल्लाह ताला की मारिफत और अल्लाह ताला से मोहब्बत करने में हमारी फितरत के अंदर वदियत किया गया है। वनफ्सिन वमा सवाहा फअल्हमहा फुजूरहा वतक्वाहा, और नफ्स इंसानी और उस ज़ात की कसम जिसने उसे हमवार किया, फिर उसकी बदी और उसकी परहेजगारी उस पर इल्हाम कर दी। बदी और परहेजगारी का इल्हाम क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि इंसान को मालूम है कि अच्छाई क्या चीज़ है, और जब वो बुरा काम करता है ना, जब वो गुनाह करता है, तो उसके दिल में भी एक चीज़ होती है, एक खटक पैदा होती है, कभी कोई ना कभी ना किसी मौके पर वो खटक उठती है और उसे बताती है कि तुम गलत काम कर रहे हो। इंसान के अंदर जो है ना, मुख्तलिफ अल्लाह ताला ने वो है ना सेंसर जो गाड़ी में होते हैं, गाड़ी में सेंसर होते हैं ना, इंसान के अंदर भी सेंसर रखे हैं। अगर कोई आदमी आपसे झूठ बात कर रहा है, और कोई झूठी बात आपको बता रहा है, पता नहीं एक सेंसर खड़ा हो जाएगा और आपको कहेगा कि ये झूठ बोल रहा है, ये सही नहीं बोल रहा, हालांकि कोई ऐसी इशारा नहीं किया उसने, कोई ऐसी बात नहीं कही। लेकिन इंसान के अंदर वो चीज़ मौजूद है, वो फितरत, जिसे इंसान अगर मस्ख नहीं करता तो वो फितरत उसे गवाही देती है, फितरत उसे मजबूर करती है कि अल्लाह ताला मौजूद है, और उसकी मौजूदगी का इकरार हर इंसान के दिल के अंदर मौजूद है। अल्लाह तक पहुँचने, अल्हादी ने इंतज़ाम जो कर रखा है, उस तक पहुँचने के लिए, राह रास्त पर चलने के लिए सबसे पहला जो इंतज़ाम कर रखा है वो है इंसान के अंदर जो ज़मीर है, जो फितरत जिसको कहते हैं, वो इंसान के अंदर मौजूद है। दूसरी चीज़ है कायनात, एक खुली किताब, एक बहुत बड़ी मस्जिद जिसका जर्रा जर्रा अल्लाह की वहदानियत की गवाही देता है। अल्लाह ताला का इरशाद है, बड़ी प्यारी आयत है सूरह इसरा आयत नंबर 44, तुसब्बिहु लहु समावातु सबअ वल अर्द व मन फीहिन, उसकी पाकी सातों आसमान और ज़मीन और वो सारी चीज़ें बयान कर रही हैं जो आसमानों और ज़मीन में है। व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्द, और कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो उसकी पाकी बयान न कर रही हो, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो उसकी पाकी बयान न कर रही हो। तो अल्लाह ताला की मारिफत, अल्लाह ताला की मोहब्बत, अल्लाह ताला तक पहुँचने के लिए अल्हादी ने क्या क्या इंतज़ाम कर रखा है। आप कुरान मजीद को गौर से पढ़ें, एक लफ्ज़ आपको बार बार मिलेगा, वो है ज़िक्रा, ज़िक्र, तज़किर, मुज़क्किर, ये लफ्ज़ आपको जगह जगह पर मिलेगा, क्या मतलब है इसका, इसका मतलब है याद दहानी, तज़कीर, का मतलब है याद दहानी, मुज़क्किर का मतलब है याद दहानी कराने वाला, ज़िक्रा, ज़िक्र, कुरान मजीद को क्या, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, हमने ज़िक्र को नाजिल किया, फ़ज़क्किर, इन्नमा अंता मुज़क्किर, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया आप तज़कीर कर रहे हैं, आप सिर्फ तज़कीर करने वाले हैं। ये तज़कीर, ज़िक्र,
कुरान मजीद में जगह जगह पर आपको मिलेगा। अंबिया को मुजक्किर कहा गया है, कुरान को जिक्र कहा गया है, इस अमल को जिक्रा कहा गया है, तज़कीर कहा गया है। ये सारी चीज़ें एक बात की तरफ निशानदेही कर रही हैं, मैं आपको याद दहानी उस चीज़ की कराऊंगा जो आपके जहन में पहले से मौजूद है लेकिन किसी न किसी वजह से महव हो गई है। वरना मैं आपको याद दहानी किस चीज़ की कराऊंगा? कोई बात तय हुई है मेरे और आपके दरमियान, आप भूल गए हैं, तो मैं आपको याद दिलाऊंगा कि फलां बात हुई थी यार, फलां चीज़ है, आपको याद नहीं आ रहा, आपको फौरन याद आ जाएगा। लेकिन जो चीज़ आपके जहन में है ही नहीं, महव हो चुकी है, या आपके जहन में थी ही नहीं पहले से ही, मौजूद ही नहीं है, उसकी याद दहानी नहीं कराई जाती। याद दहानी सिर्फ उस चीज़ की कराई जाती है जो एक चीज़ पहले से ही मौजूद है। अब मैं आपको खड़का रहा हूँ कि उठो, जागो, देखो, कुरान मजीद को जिक्रा, किताबों को तज़कीर, अम्बिया को मुज़क्किरीन, ये सारी चीज़ें किस लिए हैं? ये सारे काम, ये सारे अम्बिया, ये सारी किताबें, ये सारी आयात सिवाय इस चीज़ के लिए और किसी चीज़ के लिए नहीं है कि आपके अंदर एक चीज़ मौजूद है, उसको खड़काने के लिए आ रहे हैं ये सारे लोग। अल्लाह की वहदानियत, उसकी मारिफत, उससे मोहब्बत, ये इंसान के दिल के अंदर मौजूद है। हमने फितरत को मस कर दिया, उसको महव कर दिया है, लेकिन वो मुकम्मल तौर पर महव नहीं हुई। ये सारी चीज़ें बाहर से आती हैं और खड़काती हैं कि याद आ जाओ, याद बात करो, ये करो, इस तरह से ये सारी चीज़ों को जिक्रा और तज़कीर कहा जाता है। अलहादी वो है जो अपने बंदों को हाथ से पकड़ कर रास्ता दिखाता है। मुख्तलिफ़ वाक़ियात हैं जिससे हमें मालूम होता है कि अलहादी, अल्लाह ताला अपने जिन बंदों से मोहब्बत करता है, ऐसा मालूम होता है कि हाथ पकड़कर उनको रास्ते की तरफ ले आता है, यानी भटक गए रास्ता, उनको हाथ से पकड़कर रास्ते की तरफ लाता है। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इस्लाम लाने का वाक़या जहन में ताज़ा कर लें ज़रा। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन लोगों में से थे जो इस्लाम के शदीद तरीन मुखालफीन में से थे, शदीद तरीन मुखालफीन में से, और शदीद तरीन मुखालफत, इतनी शदीद मुखालफत, इतनी शदीद मुखालफत के लोगों ने कहना शुरू कर दिया, लोगों ने कहना शुरू कर दिया, वल्लाहि ला युस्लिम इब्न अल खत्ताब हत्ता युस्लिम हमार अल खत्ताब। लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि खत्ताब का गधा ईमान लाए तो लाए, खत्ताब का बेटा ईमान नहीं ला सकता। आप अंदाजा कर सकते हैं इतनी मुखालफत, इस कदर शदीद मुखालफत, लोगों ने कहा कि वो गधा ईमान लाए तो लाए, खत्ताब का गधा ईमान ला सकता है, खत्ताब का बेटा ईमान नहीं ला सकता। देखिए किस तरह से अलहादी ने हाथ पकड़कर उनको रास्ते की तरफ लाए हैं। खुद अपने ईमान लाने के वाकयात में से वकील कहते हैं कि मेरी एक लौंडी थी जो ईमान लाई, मैं उसे मारता था, इतना मारता था कि मार मार के मैं थक जाता था, इतना मारता था कि मार मार के मैं थक जाता था। और फिर एक दिन उसने एक बात कही, उस बाबू जो वो है ना, अलार्म बजना शुरू हो गया जिसके दिमाग में, पहली दस्तक जो इस्लाम की पड़ी उन पर, वो लौंडी, उस लौंडी ने दी है। कहते हैं कि मार मार के मैं थक चुका था मार मार के, तो लौंडी ने कहा अपने हाल को देखो, किस तरह से अल्लाह ने मुझे इस्तकामत दी है और तुम्हें थका दिया है। लौंडी ने कहा अपने हाल को देखो, किस तरह से अल्लाह ने मुझे इस्तकामत दी है और तुम्हें थका दिया है। कहते हैं बस वो पहला अलार्म था। फिर एक और मौके पर वो कहते हैं, अभी इस्लाम नहीं लाए लेकिन दस्तक हो चुकी है, फितरत की दस्तक आ रही है। फिर कहते हैं कि एक मौके पर मैं जा रहा था कि जो है ना, जहाँ जा रहा था वहाँ जाना नहीं हुआ, और फिर रात हो गई तो मैंने कहा कि काबे की तरफ जाता हूँ। जब काबे की तरफ गया तो मैंने देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं। तो कहते हैं कि मुझे शरारत सूझी, मैं चाहता था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डराऊं। तो कहते हैं कि दूसरे रुकन से मैं काबे के गिलाफ के दरमियान घुस गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे। मैंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत सुन के, आयात को सुन के, कहते हैं कि मैंने कहा ये तो काहिन है, ये तो शायर हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या है आयत, क्या आवाज़ नहीं आई, वला बिकौलि काहिन वमा हुआ बिकौलि, क्या नहीं नहीं इससे पहले वाली आयत। चलिए बहरहाल, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आयत तिलावत करते हैं ना, वो सोच रहे थे कि शायद
काहिन है, ये तो काहिन की बात है, कोई जादूगर है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वायद पढ़ते हैं जिसमें काहिन का लफ्ज आता है कि मैं काहिन नहीं हूँ, ये कौल जो है ना काहिन का नहीं है। फिर कहते हैं शायद शायर हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वायद पढ़ते हैं जिसमें वमा हुआ बिकौल शायर, ये शायर की बात भी नहीं है। तो इस तरह से कहते हैं कि मेरे दिल में ये जज्बा पैदा हुआ कि ये क्या चीज़ है, ईमान की दस्तक, फितरत की दस्तकें आ रही हैं। और फिर आखिर में वो वाक़या आता है जिसमें अपनी बहन के घर जाते हैं और सूरह ताहा की इब्तदाई आयात पढ़ते हैं, तो किस तरह से उनका दिल ईमान के लिए मुनव्वर हो जाता है। इसी तरह से अल्हादी जो है अपने बंदे की हिदायत के लिए मुख्तलिफ असबाब पैदा करता है, मुख्तलिफ असबाब पैदा करता है, उन असबाब के ज़रिए से आदमी राह हिदायत पर आ जाता है। वाकयात में आता है कि मक्का मुकरमा में एक ऐसा शख्स आया जिसको तबीब कहा जाता था, तबीब यानी डॉक्टर, तबीब। वो तबीब क्या करता था, वो लोगों का जिन निकालता था, अगर किसी को जिन लग गया है, साया सवार है, कुछ इस तरह की चीज़ें, तो वो उसे जिन निकालता था। तो कुरैश के सरदार उससे मिल गए और उन्होंने आके समझाया कि यहाँ पर मक्का मुकरमा में एक आदमी है, उसके करीब मत जाना, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में वो कहा करते थे ना, जिन है इनको, जिन है, इनके करीब मत जाना, अगर गए तो पागल हो जाओगे, दीवाने हो जाओगे। उस आदमी ने कहा कि मैं इतना बड़ा तबीब हूँ, इतना बड़ा माहिर हूँ, क्यों ना मैं इस आदमी का इलाज कराऊँ, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्यों ना मैं इलाज करूँ। वो आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होता है और आके कहता है कि मैं फलां फलां आदमी हूँ और मैं जिन निकालता हूँ, मैंने सुना है आप पर जिन सवार है। वो आदमी आके कहता है कि मुझे, मैंने सुना है आप पर जिन सवार है, तो मैं आपका आपका इलाज कर सकता हूँ, आप ज़रा मुझे बताएंगे आपको तकलीफ़ क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि मुझे बताएंगे आपको तकलीफ़ क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो फिर सुनो। अब देखिए हिदायत किस तरह से आती है, कहाँ से आती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर सुनो, इन्नल हम्दुलिल्लाह نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا। अभी बात शुरू नहीं हुई ना, खुतबा शुरू हो गया नहीं हुआ ना, अभी खुतबा शुरू नहीं हुआ है, बात शुरू नहीं हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई बात नहीं की, सिर्फ तमहीद बांधी है। उस आदमी ने कहा, क्या कहा आपने, ज़रा दोबारा इन अल्फाज को दोहराइए, क्या कहा आपने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा यही अल्फाज दोहराए जो मसनून खुतबे के अल्फाज हैं। बड़ा दाना आदमी था, समझदार आदमी था। उस आदमी ने कहा, आप ज़रा तीसरी मरतबा दोहराइए। तीसरी मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही अल्फाज दोहराए। तो उस आदमी ने कहा, मा हादा दीन, ये कैसा दीन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये इस्लाम है। उस आदमी ने कहा, किस चीज़ की तरफ दावत देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सिला रहमी और नमाज की दावत देता है। उस आदमी ने कहा, मैं इसको अपनाना चाहता हूँ, कैसे अपनाऊँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गवाही तो अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। उस आदमी ने फौरन कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। हम अंदाज़ा कर सकते हैं, यानी कोई बात नहीं हुई, अभी खुतबा शुरू नहीं हुआ। तो खुतबा शुरू होने से पहले वो आदमी समझ गया कि ये जो बातें हैं ये आम बातें नहीं हो सकती। जो लोग राह रास्त पर हैं, जो लोग राह रास्त पर हैं, जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत से नवाज रखा है, वो लोग ये मत समझें कि हम हिदायत पर हैं, इक्तफा न करें इस बात पर, क्योंकि हिदायत के दर्जात हैं, इसके दर्जात हैं। सूरह काफ में हमें इसका सबक मिलता है, अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्नहुम फित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम। वो चंद नौजवान थे, पूरे माशरे से टक्कर लेने वाले चंद नौजवान थे। इन्नहुम फित्या, नौजवान लड़के, कच्ची उम्र के लड़के थे। आमनू बिरब्बिहिम, अपने रब पर ईमान ले आए। क्या हुआ उनके साथ, वजिदनाहुम हुदा, हमने उनकी हिदायत में मजीद इजाफा कर दिया। तो इसका मतलब क्या हुआ, हिदायत किसी एक चीज़ का नाम नहीं है, इसमें इजाफा होता रहता है, इजाफा होता रहता है। अल्लाह ताला की तरफ से इसमें इजाफा उस वक्त होता है जब आदमी साबित करे कि वो हिदायत पर चलना चाहता है और इसमें वो साबित कदम है। हम हर नमाज में, हर नमाज में अल्लाह ताला से हिदायत मांगते हैं, मांगते हैं या नहीं मांगते, कौन सी, एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, एहदिनस सिरातल, हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की तरफ, सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दे। आपको मालूम है जब आप किसी सफ़र पर जा रहे हैं, किसी सफ़र पर जा रहे हैं, तो उस सफ़र के लिए आप सीधा रास्ता इख्तियार करेंगे, सीधा रास्ता, मदीना की तरफ जा रहे हैं, तरीक मदीना पकड़ेंगे, सीधा आपको मदीना ले जाएगा, कहीं पर इधर ना उधर।
लेकिन आप इसी मदीने के सफर के लिए अगर आप टेढ़े मेरे रास्ते इख्तियार करेंगे तो मदीना पहुंचते पहुंचते आप थकन से चूर हो जाएंगे, बेजार हो जाएंगे सफर से। सिरातल मुस्तकीम का मतलब क्या है? सिरातल मुस्तकीम का मतलब है दो पॉइंटों को मिलाने वाली मुख्तसर तरीन रास्ता, दो शहरों को, दो जगहों को मिलाने वाली जो कम से कम शहरा है उसको सिरात मुस्तकीम कहा जाता है। दुनिया को जन्नत के साथ मिलाने वाली जो शहरा है उसको कहते हैं सरातल मुस्तकीम, सीधा रास्ता, मुख्तसर तरीन रास्ता जो मंजिल तक पहुंचाने वाला रास्ता है। इसीलिए सरात के लिए मुस्तकीम का लफ्ज आया है, सीधा, बिल्कुल सीधा रास्ता। वो सीधा रास्ता वहीं से खींचा जाएगा जहां पर मसाफत कम से कम हो, कम से कम मसाफत हो। तो सीधा रास्ता, मुख्तसर तरीन रास्ता, ये सरातल मुस्तकीम कौन सा रास्ता जिसको हम मांग रहे हैं अल्लाह ताला से? सरातल मुस्तकीम कौन सा रास्ता है? सरातल नदीना अनामत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया है। क्या आप इनाम करने वाले कौन लोग हैं जरा याद तो करें? हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का रास्ता, हजरत उमर फारूक का रास्ता, यह सब लोगों का रास्ता अनामत अलैहिम। आप इस रास्ते पर नहीं चलना चाहते? आप अंदाजा करें, या तो हम इन लोगों के साथ जाएंगे या फिर अबू जहल और अबू लहब और फिरौन और नमरूद के साथ, दोनों में से कोई एक जगह है ना, कोई तीसरी जगह नहीं है। या फिर अनामत अलैहिम वालों का रास्ता उस पर चले, या फिर नमरूद और अबू जहल और अबू लहब का रास्ता, दो रास्तों में से किसी एक रास्ते का इंतखाब करना होगा, कोई तीसरा रास्ता है ही नहीं। इसीलिए सिरात अल्लदीन अनामत अलैहिम, वो लोग जिन पर तूने इनाम किया है उस रास्ते पर हमें चला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिरात मुस्तकीम की मिसाल देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सहाबा इकराम के साथ बैठे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेत पर एक सीधी लकीर खींची, आप ने फरमाया हादा हुआ सिरात मुस्तकीम, ये है सीधा रास्ता, सिरात मुस्तकीम अल्लाह की तरफ ले जाने वाला। और फिर उस सीधी लकीर पर इर्द गिर्द में तिरछी लकीरें खींची, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हादी सुबुल, ये टेढ़े मेरे रास्ते हैं, इस सीधे रास्ते में टेढ़े मेरे रास्ते भी हैं। इसकी तमसील आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी एक हदीस में बहुत खूबसूरत अंदाज में की है। एक खूबसूरत अंदाज में जो तमसील की है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सिरात मुस्तकीम की मिसाल एक सीधे रास्ते की है। सिरात मुस्तकीम की जो मिसाल है ना वो सीधे रास्ते की है, उस रास्ते के दोनों किनारों पर दीवार खड़ी है। सीधा रास्ता है, उसके दोनों अतराफ में दीवार खड़ी है और दीवार पर जगह जगह दरवाजे हैं, दरवाजे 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 दरवाजे, आप जरा तसव्वुर कर लें, हर दरवाजे पर पर्दा लटका हुआ है, हर दरवाजे पर पर्दा लटका हुआ है। और उस सीधे रास्ते पर सिरात मुस्तकीम के जो है ना ऊपर एक आदमी खड़ा है पुकारने वाला, और पुकार पुकार के लोगों को कह रहा है लोगो ये है सिरात मुस्तकीम, इस पर चलो, और खबरदार ये जो दरवाजे हैं ना इन पर पर्दे लटके हैं, इसके अंदर झांकने की कोशिश मत करना, क्योंकि इसमें झांकने की कोशिश करोगे तो इसमें अंदर चले जाओगे और फिर रास्ता भटक दोगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये जो सीधा रास्ता है ये है सिरात मुस्तकीम। पुकारने वाला जो है वो है कुरान मजीद, पुकारने वाला जो है ना वो है कुरान मजीद। और इसके ये जो दरवाजे हैं ना ये महारिम हैं, अल्लाह ने जिन चीज़ों को हराम कर दिया है ये वो हैं, हर दरवाजे पर खड़े हैं। एक और हदीस में बताया जाता है कि इन दरवाजों में पर्दों के पीछे हर दरवाजे पर एक शैतान खड़ा है और लोगों को कह रहा है आइए हमारी तरफ आइए, ये अच्छा रास्ता है, बहुत खूबसूरत रास्ता है, बड़ा मुख्तसर रास्ता है। आजकल है ना हम शॉर्टकट, एक छलांग लगाएं और अल्लाह के वली बन जाएं, या अल्लाह के वली को पकड़ लें और वो हमें बेड़े पार करवा दें, शॉर्टकट रास्ता, शॉर्टकट रास्ता कोई चीज़ नहीं होता। तो ये सिरात मुस्तकीम इसकी मिसाल अल्लाह ताला ने दी है कि वो रास्ता जो दो किनारों को, दो निकात को एक दूसरे से मिलाता है, सबसे मुख्तसर तरीन रास्ता। इस सिरात मुस्तकीम पर चलने के लिए हम हर नमाज में अल्लाह से दुआ करते हैं। मैंने आपके सामने अल हादी के मौजू पर जो अपनी गुफ्तगू रखी थी उससे हमें मालूम हुआ कि अल हादी वो है जो रहबर है, रहनुमा है, रास्ता दिखाने वाला। उसने कायनात के जर्रे जर्रे को पैदा किया और उससे जीने का सलीका सिखाया, उसके मकसद सिखा दिया। इसी तरह से इंसान को पैदा किया और उसने अपनी मार्फत उसके अंदर वदियत कर दी, उसने फितरत के ज़रिए से उसको बता दिया कि वो वाहिद है, एक है, ला शरीक है, उसकी इबादत की जाए, और फिर कायनात को खुली किताब
तरह उसके सामने रख दिया, और फिर कयामत और फिर उसको पैदा करने से पहले उससे गवाही ली कि अलस्तु बिरब्बिकुम, ये सारी चीज़ें इंसान के अंदर वदियत कर दी गई हैं, और फिर हम सब का फ़र्ज़ बन जाता है अगर हम राह रास्त पर हैं अल्लाह ताला से मज़ीद हिदायत की तरफ, मज़ीद हिदायत की तौफीक अल्लाह से मांगें, और फिर आखिरत में जन्नत तक पहुँचने के लिए सिवाय उसकी हिदायत के और कोई तरीका नहीं है, जन्नत तक आप खुद नहीं जा सकते। आखिरी बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये है कि हमें सबको मालूम है कि जन्नत तक जाने के लिए एक सिरात है, उसको पुल सिरात हम कहते हैं ना, वो सिरात जो है ना जन्नत तक हमें ले जाएगा, वो सिरात जो है वो जहन्नम के ऊपर नसब है, जहन्नम के ऊपर वो नसब है, उसको पार करके हर आदमी जन्नत में जाना दाखिल होना चाहता है उसको पार करके जाएगा। अब ये जो रास्ता है जो पुल सिरात है इस पर कोई बिजली की जो है ना चमक की तरह गुजर जाएगा, कोई आंधी की तरह गुजर जाएगा, कोई दौड़ता हुआ जाएगा, कोई चलता हुआ जाएगा, कोई घुटनों के बल जाएगा, और कोई ऐसा भी है जो चलेगा और गिर जाएगा, फिर जाएगा फिर गिरेगा, फिर चलेगा फिर गिरेगा। ये पुलिस सिरात इसको पार करने का तरीका क्या है? इसको पार करने का तरीका सिर्फ एक है, सिरात मुस्तकीम पर चलना। दुनिया में सिरात मुस्तकीम पर जितना आप चलेंगे उतना ही उस सिरात को आप पार कर सकेंगे, क्योंकि ये जो दुनिया का सिरात मुस्तकीम है इसका ताल्लुक उससे है, उस सिरात से है जिसको हमने आखिरत में पार करना है। यहाँ पर सिरात मुस्तकीम पर चलने का नतीजा ये होगा कि उस पुल सिरात को हम क्रॉस कर लेंगे बड़ी हिफाजत और आराम से और आसानी के साथ। दुनिया में सिरात मुस्तकीम से हम भटक गए तो उस सिरात से हम पुल गुजर नहीं सकते जो आखिरत में जन्नत में ले जाने वाला है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमने जो कुछ भी सुना उस पर हमें अमल करने वाला बनाए।